यह देखो बच्चों, स्परो स्परो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। यह छोटा पक्षी होता है और घरों के पास रहता है। यह देखो बच्चों, पैरेट पैरेट को हिंदी में तोता कहते हैं। यह हरे रंग का होता है और बोलने की नकल करता है। यह देखो बच्चों, आवल आवल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। यह रात में जागता है और देख सकता है। ये देखो बच्चों, पिजन पिजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। यह संदेश पहुंचाने के लिए जाना जाता है। यह देखो बच्चों, कुकू कुकू को हिंदी में कोयल कहते हैं। यह मीठी आवाज में बोलती है। यह देखो बच्चों, क्रो क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। यह काले रंग का होता है और बहुत चालाक माना जाता है। यह देखो बच्चों, पीकॉक पीकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। यह भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। यह देखो बच्चों, ईगल ईगल को हिंदी में गरुड़ कहते हैं। यह बहुत ऊंचा उड़ता है और तेज नजर रखता है। यह देखो बच्चों, कन कन को हिंदी में सारस कहते हैं। यह लंबे पैरों वाला पक्षी होता। यह देखो बच्चों, माइना माइना को हिंदी में मैना कहते हैं। यह आवाज की नकल कर सकती है। यह देखो बच्चों, सान सान को हिंदी में हंस कहते हैं। यह सफेद और बहुत सुंदर पक्षी होता है। यह देखो बच्चों, ऑस्ट्रिच ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। यह दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है जो उड़ नहीं सकता लेकिन बहुत तेज दौड़ता है। यह देखो बच्चों, डक डक को हिंदी में बत्तख कहते हैं। यह पानी में तैर सकती है। यह देखो बच्चों, वचर वचर को हिंदी में गिद्ध कहते हैं। यह मरे हुए जानवर खाता है। यह देखो बच्चों, किंगफिशर को हिंदी में राम चिरैया कहते हैं। यह नीले रंग का सुंदर पक्षी होता है।